And there is no creature on or within the earth or bird that flies with its wings, except that they are communities like you. We have not neglected in the register a thing. Then unto their Lord they will be gathered. जमीन में चलने वाले किसी जानवर और हवा में परों से उड़ने वाले किसी परिंदे को देख लो, ये सब तुम्हारी ही तरह की अनवा हैं। हमने इनकी तकदीर के नविश्ते में कोई कसर नहीं छोड़ी है। फिर ये सब अपने रब की तरफ समेटे जाते हैं। वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्दि वला ताइरिन यतीरु बिजनाहिहि इल्ला उममुन अम्सालुकुम मा फर्रतना फिल किताबि मिन शैء ثم إلى ربهم يحشرون